अब हमारा सेकंड स्टेप स्टार्ट हो गया है। हमने ये पूरी खुदाई करा दी है यहाँ पे, जेसीबी चलते पूरे गड्ढे कर रहे हैं। तो हम स्टेप 2 पे जा रहे हैं। लेआउट करने का गड्ढे हमने खोद दिए पूरे जेसीबी से। इसको खोदने के बाद और उसकी ड्रेसिंग होगी पूरी। ड्रेसिंग होने के बाद हम इसमें बोल्डर सोलिंग करेंगे 40 mm। देन उसका पीसीसी होगी इसमें। ये साइड फिनिश में एग्जीबिशन के बाद खुदाई के बाद ये सारे